वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे सर्दी जुकाम के लिए होममेड काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए होगा गुड़, लौंग, काली मिर्च, तुलसी के पत्ते और 1.5 कप पानी। चलिए बनाते हैं काढ़ा। सॉस पैन में 1.5 कप पानी डालेंगे। और पानी को हम बॉईल करेंगे। हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे लौंग और काली मिर्च को क्रश करते हुए डालेंगे। फिर इसमें तुलसी का पत्ता डालेंगे, फिर अपना गुड़ डालेंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे जब तक ये 1.5 कप से 1 कप ना हो जाए। अब हमारा काढ़ा बनके रेडी हो गया है। अब इसे छन्नी से छान के आप पी सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।